বাইরে বৃষ্টি হচ্ছে, জানলাটা খোলা আছে, একটা ছোট্ট ল্যাম্প জ্বলছে, আর আমি এইদিকে, আপনারা ওইদিকে, পুরো পৃথিবীর চারিদিকে খরগোশ আর কচ্ছপের লড়াই চলছে। কচ্ছপ বলছে আমি বেশি জোরে যাব না, খরগোশ বলছে আমি চারবার বুড়ি ছুঁয়ে চলে এসেছে, হেলিকপ্টার করে গেছি, হেলিকপ্টার থেকে ফিরেছি। প্রত্যেকটা ভোটের সময় মনে হয় পৃথিবী নড়ে গেল, জল পড়ছে, পাতা নড়ছে, কিন্তু কিছুই নড়ছে না। নেতাদের তো নড়ানড়ি কোনো ব্যাপারই নেই, তারা বুঝেই গেছেন একটা ভোট পেলেই হয়ে যাবে। তাই কোভিডে কত লোক মারা গেল সেই পরিসংখ্যানটা আমাদের টিভি থেকে দেখাবে এবং আমরা সেটাকে দেখব। আপনাকে যদি দুটো অপশান দেওয়া হয় যে আপনি কি দেশ সেবা করবেন না মারা যাবেন, তো বেশিরভাগ লোকই 100% লোকই বলবেন আমরা দেশ সেবা করব, কিন্তু সেটা দেখা যাচ্ছে না। বেশিরভাগ লোকই পছন্দ করছেন বাড়িতে একা একা বসে মারা যাওয়া। তাই হিন্দু ধর্মে দেখা যাচ্ছে যে অনেক জায়গায় মুসলিমরা তাদেরকে জ্বালাতে নিয়ে যাচ্ছে, হিন্দুরা ঘরের ভেতরে বসে রয়েছে। এবং আমি হিন্দু মুসলিম করি না, আমি আজকেই জন্যে করছি যে সায়েন্স বলছে যে ডেড বডি করোনা ছড়াতে পারে না। ডক্টরদেরকে জিজ্ঞেস করলেও পেয়ে যাবেন, একটু গুগলে চেক করলেও পেয়ে যাবেন, যেখানে ইচ্ছে চেক করবেন পেয়ে যাবেন। কিন্তু এখনও অফিসিয়ালি বড় বড় চ্যানেল থেকে বড় বড় করে বড় বড় অ্যাঙ্কাররা বড় বড় করে জানায়নি যে মারা যাওয়ার পরে প্লাস্টিকে তাকে জড়িয়ে করে কোনো লাভ নেই। কিন্তু সেটা আমাদের নেতারা যেহেতু বলেননি, সেজন্য আমাদের বড় চ্যানেলগুলোও বলছে না, আমাদের দেশের অ্যাঙ্কাররাও বলছে না, আমাদের দেশের ইউটিউবাররা বলছেন না, আমাদের দেশের ডক্টররা বলছেন না, আমাদের দেশের সোশ্যাল ওয়ার্কাররা বলছেন না, আমাদের দেশের সায়েন্টিস্টরা বলছেন না, আমাদের দেশের ইঞ্জিনিয়াররা বলছেন না, আমাদের দেশে আরও যারা যারা বাকি রয়েছেন টিচাররা বলছেন না, প্রফেসররা বলছেন না, কেউ বলছেন না। এটা প্রোটেস্ট নয়, এটা হচ্ছে জানকারিকে ওয়াস্তে যে আপ আপনি দেশবাসীকে বল রহে হ্যাঁ যে মরনে কে বাদ প্লাস্টিক মে উসকো রখনে কা কোই জরুরত নেই, ক্যোঁকি ওয়াহাঁ সে করোনা নেহি ফেলতা হ্যায়, কোভিড নেহি ফেলতা, ইয়ে জো অন্ধেরা ছায়া হুয়া হ্যায় পুরা পৃথিবী মে, আর মেরে মুহ কে উপর লাইট পড় রহা হ্যায়, হম অ্যাক্টিং করনে নেহি ব্যাঠে, আপ দেখিয়ে হাত কে উপর লাইট পড় রহা হ্যায়, ফ্র্যাঙ্কেনস্টাইন লগ রহা হ্যায়, দো হাত আপকা গলা টিপনে কে লিয়ে আ রহা হ্যায় পুরা দেশ, ক্যোঁকি হম লোগ কা কোই এজেন্ডা নেহি হ্যায়। রামকৃষ্ণ দেব বলকে গে থে জিতনা মত হোগা উতনা পাত হোগা, কিন্তু ইয়ে নেই বলকে গে থে ও পাত কে এন্ড মে কোই মঞ্জিল হ্যায় ক্যা নেহি, এটলে সবই কোই সব পথ মে যা রহে হ্যায়, মঞ্জিল তো হ্যায় নেহি, ফির খোঁজ খোঁজ কে ঢুঁড় ঢুঁড় কে আ যা রহে। হিমালয় পর্বত কে উপর ভি চড় গে, হিমালয় কে পর্বত কে উপর চড় কে উসকো গন্ধা করকে ভি ওয়াপস আ গে, কিন্তু ওয়াপস আনে কে বাদ কি কভি আপনি শোনা কি হিমালয়ান মে জো ট্রেক করনে যাতে হ্যায় ও দেশ মে আকে কুছ দেশ সেবা কর রহে, মানে দেশি মে গে থে প্যাদল চলনে কে লিয়ে, ये प्रमाण करने के लिए वो लोग फिजिकली फिट हैं, और सच में वो लोग फिजिकली फिट है, बहुत फिट है। किंतु वापस आते टाइम आपने किसी को सुना है जो ट्रेकर ने देश सेवा के लिए ये ये किया? ये जो देश सेवा करने वाले हैं इसको ढूंढ ढूंढ के निकालने के बाद भी आप लोग ही बोलिएगा ये लोग चोरी करता है, गवर्नमेंट बोलेगा चोरी करता है, किंतु पद्मश्री देने के लिए इनको ढूंढ ढूंढ के लाना पड़ता है। आप सोचिए एक पोएट क्या कर सकता है? एक पोएट बोल सकता है भाई आप देश का सेवा करो, एक पोएट दो लाइन कविता लिख सकता है, किंतु जब पोएट खाना खाएगा, जब पोएट शादी करेगा, जब पोएट बच्चा पैदा करेगा, तब वो पोएट नहीं रहता है, तब वो साधारण नागरिक हो जाता है। जब ये साधारण नागरिक हो जाता है तब वो काम नहीं करना चाहता, बोलता है हम तो पोएट हैं, हम तो पोएट का काम कर रहे हैं। आज जब इस देश के आदमी लोग मर रहे हैं, गवर्नमेंट हम लोग को फिगर दिखा रहा है 4 लाख, कोई बोल रहा है ये 3 डबल होगा, कोई बोल रहा है 4 डबल होगा, बट ये क्वेश्चन अभी तक नहीं आया कि कोई क्वेश्चन आपको करे कि आप क्या देश सेवा करना चाहते हैं या आप मरना चाहते हैं। ज़्यादातर आदमी बोलेंगे हम लोग देश सेवा करना चाहते हैं, बट वो ज़्यादातर आदमी घर के अंदर बैठे हैं। सबसे बड़ा सेवा इस देश में जो हमने देखा वो गुरु नानक के जो फॉलोअर्स हैं जिनको सिख कहा जाता है वो लोग कर रहे हैं। खाना तो वो लोग पहले से ही खिलाते थे क्योंकि उनका एक सिस्टम है, वो ड्राइवर हो या इंडस्ट्रियलिस्ट हो, वो कोई भी हो, वो अपना वेतन का 10% देकर वो अपने आदमी के पास खड़ा होता है। वो किसी की लड़की का शादी देने के लिए उसका पहला ही प्लानिंग होता है, तो गुरुद्वारा से उन लड़की लोगों का शादी भी उन लोग देते हैं तो उसका भी झोली भर देते हैं। बट अभी जब हमारा ये कोरोना के पीरियड में जब मंदिर बंद हो गया, तो अभी तक बहुत कम जगह से ये न्यूज़ आया है कि मंदिर के पुरोहित लोग मंत्र पढ़ कर उस ट्रेजर, वो जो संपत्ति वो लोग बैंक में रखे हैं, उधर से निकाल के देश सेवा में लग गए हैं। जिनका जिनका नौकरी गया है उनको ढूंढ ढूंढ के 10,000-8,000 उनको हर महीना हैंडओवर कर रहे हैं, क्योंकि यही लोग भगवान पे विश्वास करके आपका विश्वास अर्जन नहीं कर पाए, आप लोग इनका भी विश्वास अर्जन नहीं कर पाए। कोविड के बाद कितना जन मंदिर में जाएंगे मालूम नहीं, बट ये लोग शायद अपने क्लब, अपने कंपाउंड में एक एम्प्लॉयमेंट सेंटर ज़रूर से खोलेंगे। कोविड में दो चीज़ ज़रूर से होगा,
यू कैनॉट बी डिपेंडेंट ऑन द गवर्नमेंट अलोन टू रन द कंट्री, बिकॉज अगर गवर्नमेंट ने डुबा दिया तब तो अफ्रीका का बहुत जगह है, छोटा छोटा जगह जहाँ पर सिर्फ डिक्टेटर लोग रहते हैं, बोलते हैं शायद इंडिपेंडेंस होगा भी, बट आर्मी चलाता है, बस वो खाना पीना आपको खिला देगा और आपसे सिर्फ लेबर का काम कराएगा। हमारे देश में CPM है, हमारे देश में DFI है, हमारे देश में कांग्रेस है, हमारे देश में BJP भी है, हमारे देश में तृणमूल है, काफ़ी सारे पार्टीज़ हैं। तो ये लोग सब कुछ मिलकर जॉइंटली कुछ काम नहीं करते हैं, क्योंकि ये लोग नागरिक नहीं हैं, ये भी जात पात ही है एक रकम का, जैसे ब्राह्मण है, दलित है, जमादार है, चमार है, बहुत कुछ है, बहुत कुछ, बहुत तरीके का जात है। तो हमारे देश में नागरिक सिर्फ जात नहीं है, नागरिक लोगों ने अभी तक ठीक नहीं किया, क्योंकि वो भी जात बनेंगे, माने CPM भी नागरिक बन सकता है, कांग्रेस भी नागरिक बन सकता है, एक किसान भी नागरिक बन सकता है, आप भी नागरिक बन सकते हैं, हम भी नागरिक बन सकते हैं। तो हमारा जब वोट नहीं होगा तब आपका रोल क्या होगा? सोचिए, राजेश खन्ना को फिल्म नहीं मिला तो राजेश खन्ना घर बैठ के रो रहे थे या देश सेवा कर रहे थे? ऑब्वियसली घर में बैठ के रो रहे थे, क्योंकि उनका काम था सिर्फ एक्टिंग करना, देश सेवा करना कोई काम में नहीं पड़ता हमारे देश में। फॉरेन में फिर भी बोलते हैं, पनिशमेंट के लिए बोलते हैं, जो आपको 72 घंटा देश सेवा करना पड़ेगा, सोशल सर्विस करना पड़ेगा। तो हमारे देश में अभी भी सोशल संगठन लोगों को चोर समझा जाता है, बेसिकली अ थीफ हु इज़ अ डकैट टू। तो यही कॉन्सेप्ट एसोसिएशन वाले रखते हैं, यही कॉन्सेप्ट गवर्नमेंट वाले रखते हैं, यही कॉन्सेप्ट काफ़ी सारे सांवादिक भी रखते हैं। इसलिए कोई भी आलोचना अगर हो देश में, बड़े बड़े चैनल्स में देखिएगा, सोशल संगठन से किसी को नहीं बुलाते हैं, वो लोग सिर्फ पॉलिटिकल नेता को ही बुलाते हैं जिनसे अभी तक कुछ हो ही नहीं पाता है। अगर किसी भी पॉलिटिकल लीडर का आप लोग हिस्ट्री लिखने बैठेंगे, देखिएगा उसका पर्सनल अचीवमेंट कुछ है नहीं, देश का पैसे कैसे बर्बाद किया जाता है, अगर इसके ऊपर आर्टिकल लिखा जाए तो आप पत्ता के ऊपर, पत्ता पत्ता के ऊपर एसेज लिख सकेंगे, जो एक एक, एक चीफ मिनिस्टर, एक एक प्राइम मिनिस्टर ने कितना पैसा गलत जगह खर्चा किया। बट अगर आप पूछेंगे पॉजिटिव कहाँ खर्चा किया, हमारे देश में अभी 7.5 लाख गवर्नमेंट पोजीशन फाका पड़ा हुआ है, लॉयर्स लोग का पोजीशन फाका पड़ा हुआ है, जजेस लोग का पोजीशन फाका पड़ा हुआ है, पुलिस लोग का पोजीशन फाका पड़ा हुआ है, हर जगह ही फाका पड़ा हुआ है। बट ओवर क्या है, जेल में ज़्यादा आदमी है, क्योंकि उधर कमीशन मिलता है तो उधर भी ठूस के आदमी भर दिया है, 370,000 आदमी का जगह है। कोरोना में भी जो लाइटर जो पनिशमेंट होना चाहिए, नहीं भी होना चाहिए, उनको भी नहीं छोड़ा है, क्योंकि वहाँ से कमीशन आता है। ये है हमारे देश का अचीवमेंट। तो आपको ठीक करना है, घर में अकेले बैठ के मरिएगा, देश सेवा करते करते मरिएगा, या न्यूज़ देखते देखते मरिएगा। अगर आप भूल से भी ये समझ लें, ये सोच लें कि देश सेवा तो करना है, तो देश सेवा करने के लिए अगर 40 किलोमीटर दूर जाना है, नहीं, ऐसा कुछ नहीं करना है, आपको घर ही में बैठ के, आप सोचिए दिल्ली के एक कंपाउंड में रहते हैं जहाँ पर 900,000 फ्लैट है, तो महीने में एक दिन सुबह से लेकर रात तक डिस्टेंस मेंटेन कर आपको वो सब जमा करना है, पुराना वेस्ट, बच्चे लोगों से जमा कराना है, माँ लोगों से जमा कराना है, एजेड पर्सन से जमा कराना है, उसको जब बेचिएगा उससे जो पैसा आएगा उससे आपको सोशल काम करना है। तो कोविड चलेगा, उसके साथ सोशल मूवमेंट भी चलेगा, उसके साथ हमारा चैनल भी चलेगा, इसके साथ आप भी वीडियो करके हमको भेजिएगा जो हम लोग हमारे चैनल से दिखाएंगे। पूरा भारतवर्ष में एक मूवमेंट ऑन हो रहा है जहाँ पर बहुत लोग आकर ये बात आपको बोलेंगे, जो आप लोग न्यूज़पेपर, बैंक खोलिए, कुछ काम कीजिए, आपके स्कूल में कीजिए, आपके कॉलेज में कीजिए, आपके घर में कीजिए, आपके पार्टी ऑफिस में कीजिए, आपके क्लब में कीजिए, जहाँ पर मौका मिलता है महीने में एक बार ये शुभ काम करके भगवान को समझा दीजिए। जो आपका पुरोहित जब छुट्टी में गया था, तब देश के हर नागरिक, जो नागरिक नया जात बनने वाला है, बनने जा रहा है आफ्टर दिस प्रोग्राम, एक बैज हम लोग लगाएंगे, नागरिक भी एक जात है, माने देश के PM भी नागरिक हैं, देश का जेलर भी नागरिक है, देश का पुलिस भी नागरिक है, तो उसकी भी वाइफ किसी काम में आएंगी, देश के लिए काम करेंगी, देश का सेवा करेंगी, तब ये पुलिस वालों को 24 घंटा नौकरी नहीं करना पड़ेगा, उनको भी छुट्टी मिल सकेगा। जो सर्जेंट रस्ते में खड़ा हुआ है उसको अभी तक लंबा स्टूल नहीं मिला बैठने के लिए, तो उसका जब ज़िंदगी ख़त्म होता है, उसका पैर ख़त्म हो जाता है, उसका लाइफ भी ख़त्म हो जाता है। तो आई रिक्वेस्ट इंडिया टू रीथिंक अगेन, टू थिंक अगेन, टू प्लान अगेन। और अगर हम लोग, इफ़ वी बिकम पीपल ऑफ इंडिया, द पीपल ऑफ इंडिया हु हैज़ रिटन द कॉन्स्टिट्यूशन इंडिया, वी द पीपल हु विल डिफाइन डेमोक्रेसी अगेन, देन वी विल रूल इकोनॉमिक सेक्टर अगेन। आपको रिजर्व बैंक बनना है, रिजर्व बैंक का पैसा आपके किसी काम में नहीं आने वाला है, बैंक में जो रिजर्व पैसा रहता है वो भी किसी के काम नहीं आने वाला है।
आप पैसा जमाइएगा, बड़े आदमी लोग को लोन मिल जाएगा, जो लोन वेवअप भी हो जाएगा, और किसान लोग का लोन तब वेवअप होगा जब वो लोग गड्ढे में गिर जाएंगे। बट गड्ढा भर कर उसको चास करने के लिए पैसा हमारा गवर्नमेंट नहीं दे पाएगा, क्योंकि गवर्नमेंट को मालूम नहीं है देश चलाना कैसे है। सो वी हैव विस्टास, वी हैव हेलीकॉप्टर्स, वी हैव नमस्ते ट्रंप, बट वी डू नॉट हैव जो पुअर को पॉवर्टी हटाने के लिए क्या करना है, वी डू नॉट हैव ज्वाइंट फोरम। सोचिए पीएम एक मीटिंग बुला रहे हैं जहाँ पर सीएम लोग आकर एडवाइस कर रहे हैं देश का गरीबी कैसे हटाएंगे, ये मीटिंग भारतवर्ष में अभी तक हुआ नहीं है और शायद 70 साल में होगा भी नहीं, क्योंकि किसी में गट्स भी नहीं है जो गरीबी दूरीकरण के लिए सीएम लोग को बुलाकर, मिनिस्टर्स लोग को बुलाकर, अपने पार्टी के एमएलएस लोग को बुलाकर, अपने पार्टी के काउंसिलर्स लोग को बुलाकर करें। तो हम एडवाइस दे रहे हैं बिना इंटरेस्ट का आप लोन ले सकते हैं, आप लोग शुरू कर सकते हैं। हमारा भावनामुख को थोड़ा सर्च करने से आपको मिल जाएगा, भावनामुख लोन विदाउट इंटरेस्ट, इस बहुत सिंपल सा स्कीम है। कॉन्टैक्ट में रहिएगा, भारतवर्ष का नेक्स्ट मूवमेंट्स जनसाधारण ही करेंगे। द सिस्टम हैज स्टार्टेड हाउ टू गेट कनेक्टेड, सो यू कैन सेंड योर वीडियोस बाय व्हाट्सएप। द प्रोसेस इज स्टार्टिंग, इट्स वेरी स्लो, बट वी विल बी फॉर्मिंग वर्ल्ड सिटीजन फोरम बाय 2022। जब वो विस्तार रेडी होगा तो अमेरिका, फ्रांस, जर्मनी, पोलैंड, चेकोस्लोवाकिया, पैराग्वे, हर जगह से सिटीजन्स लोग को लेकर इंडिया के साथ जोड़ा जाएगा। दिस मूवमेंट विल बी स्टार्टेड बाय आस, मींस मी एंड यू एंड एवरीवन फ्रॉम श्रीरामपुर। द हेड ऑफिस विल बी आल्सो इन श्रीरामपुर, एक बड़ा जगह हम लोग लेंगे जहां से ये शुरू होगा। तो ध्यान रखिएगा, नागरिक एक नया जात बनने जा रहा है, जो बदजात नहीं होगा, जो देश के लिए खटेगा, उसका एक दो एजेंडा ही होगा, जो हर घर को सोलर कर देना है, हर पाड़ा को फंडिंग करके पेंशन देना है और किसान के पास में खड़ा होना है। द बिगेस्ट एम्प्लॉयमेंट विल बी जनरेटेड बाई किसान्स ऑफ इंडिया इफ दे रियलाइज एंड दे कोलैबोरेट विथ अस। थैंक यू वेरी मच। बारिश हो रहा है, लोग बाग मर रहे हैं, आपका अभी काम शुरू भी नहीं हुआ है। अगर आप चाहते हैं जवान बॉर्डर में सैलरी लेकर मरने के लिए अगर तैयार है, तो आप सोशल काम करके सैलरी लेकर आदमी को बचाने के लिए प्रस्तुत होइए। गन नहीं लेना है आपके हाथ में, कुछ नहीं लेना है, एक पुराना खबर कागज़ जमा करके ही देश में चेंज आ जाएगा। वेलकम टू चेंज, वेलकम टू भावनामुख। सब्सक्राइब आवर चैनल, बिकम आवर मेंबर, द नंबर इज डिस्प्लेड, हाउ मच यू कैन कंट्रीब्यूट यू कैन सेंड, दिस विल बी यूटिलाइज फॉर एडिटिंग फीस एंड फॉर डेवलपमेंट ऑफ इंडिया। थैंक यू वेरी मच। आई एम नरेश जैन ऑन बिहाफ ऑफ भावनामुख। रात का आंचल ढल के